हाय फ्रेंड्स, आमे मैंने आसी पहुँचीचु ए केन्दुझर भीमकुंड पिकनिक स्पॉट रे। देखंतु यार जबरदस्त व्यू एवं मजा नियंतु। समय मिलले एठाकू आसंतु। आमे वर्तमान एटी गोटे बना जाइए व्यू पॉइंट देखिए। आमे व्यू पॉइंट रो टॉप रे अच्छु। देखंतु की भलिया सीनेरी, की भलिया सौंदर्य। ये आमर तले देखंतु व्यू पॉइंट बना है। टॉप हिल रे आम अच्छु।